तो गाइज़ ये है पजेरो स्पोर्ट्स टाइमिंग रिप्लेसमेंट। इस वीडियो में पजेरो स्पोर्ट्स की इंजन टाइमिंग करने की पूरी प्रक्रिया दिखाई गई है। यदि आपको भी रिपेयर से जुड़ी हुई ऐसी कोई वीडियो पसंद है तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो ये पूरी किट है, ये एक पुरानी किट है और एक नई